वेलकम बच्चों, आज हम सीखेंगे गाड़ियों के नाम यानी व्हीकल नेम्स। तो फर्स्ट है टैक्सी। टैक्सी को हिंदी में टैक्सी बोलते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, ये है टैक्सी कार जो कि बहुत रंग की होती है। ये तो पीले रंग की है। नेक्स्ट है बच्चों ट्रेन। ट्रेन को हिंदी में रेलगाड़ी कहते हैं। ट्रेन यानी रेलगाड़ी। ये देखो बच्चों, ये है ट्रेन जो कि ज़मीन रेल पे चलती है। ये है ट्रेन। नेक्स्ट है बच्चों शिप। शिप को हिंदी में जलियान बोलते हैं। हिंदी में जलियान। ये बहुत बड़ी शिप है जो कि समंदर में तैरती है। नेक्स्ट है जीप। जीप को हिंदी में जीप कहते हैं। ये बहुत रंगों की होती है, जैसे लाल, हरा। नेक्स्ट है बच्चों एरोप्लेन। एरोप्लेन को हिंदी में वायुयान कहते हैं। वायुयान यानी कि एरोप्लेन, ये हवा में उड़ती है। नेक्स्ट है बच्चों हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर को हिंदी में घिरनीदार विमान बोलते हैं। घिरनीदार विमान यानी कि हेलीकॉप्टर, ये वाहन हवा में उड़ती है। नेक्स्ट है ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा को हिंदी में भी ऑटो रिक्शा बोलते हैं बच्चों। ये ज़मीन पर दौड़ती है जो कि बहुत रंग की होती है। नेक्स्ट है बच्चों बस। बस को हिंदी में भी बस बोलते हैं। ये रोड पर चलती है, ज़मीन पर दौड़ती है। ये भी बहुत रंगों में पाए जाने वाली बस है। नेक्स्ट है पुलिस कार। पुलिस कार को हिंदी में पुलिस कार कहते हैं। ये ज़मीन पर रोड पर दौड़ती है, ज़मीन पर दौड़ती है। ये भी कई रंगों की होती है, जैसे ब्लैक, ब्लू। नेक्स्ट है बच्चों फायर ट्रक। फायर ट्रक को हिंदी में दमकल कहते हैं। ये ज़मीन पर चलने वाली एक वाहन है जो कि लाल रंग की होती है। ये है फायर ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों स्कूटर। स्कूटर को हिंदी में स्कूटर कहते हैं। ये रोड पर चलने वाली गाड़ी है जो कि बहुत रंग की पाई जाती है। नेक्स्ट है बच्चों ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ये ज़मीन पर यानी कि खेतों पर इसको इस्तेमाल किया जाता है, ये गाड़ी को। नेक्स्ट है बच्चों ट्रक। ट्रक को हिंदी में ट्रक कहते हैं। ये ज़मीन पर चलती है, बहुत सारा सामान ट्रांसपोर्ट करती है, इधर से उधर ले जाने में मदद करती है। नेक्स्ट है बच्चों साइकिल। साइकिल को हिंदी में साइकिल कहते हैं। ये ज़मीन पर दौड़ती है जो कि बच्चे बड़े सब चलाते हैं। नेक्स्ट है बच्चों रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क बेलन कहते हैं। ये ज़मीन को जैसे कि रोड बनाने के दरमियान और लेवल करने के लिए ज़मीन को मदद करते हैं, रोड रोलर। नेक्स्ट है बच्चों बाइक। बाइक को हिंदी में बाइक ही कहते हैं। ये ज़मीन पर दौड़ती है और ये बहुत सारे अवतार की होती है और बहुत सारे रंग होते हैं इसके। ये है बाइक। नेक्स्ट है बच्चों याच। याच को हिंदी में नौका कहते हैं। नौका ये पानी में चलने वाला एक किस्म का वाहन है, जैसे कि आप देख सकते हैं समंदर में। नेक्स्ट है बच्चों कार। कार को हिंदी में कार बोलते हैं। ये एक किस्म की गाड़ी है जो ज़मीन पर चलती है। देखिए वाइट कार है ना बच्चों। नेक्स्ट है बच्चों हॉर्स। हॉर्स कैरेज। हॉर्स कैरेज हिंदी में घोड़ा गाड़ी कहते हैं बच्चों। घोड़ा गाड़ी ये आदमी की सवारी लेके रोड पर चलती है। नेक्स्ट है बच्चों वैन। वैन को हिंदी में वैन कहते हैं। ये सड़क पर चलती है। ये सफ़ेद रंग की वैन है। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए बच्चों चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।
Thanks again.